कई लोगों ने बोला मैं दादा की मोटरसाइकिल को बर्बाद कर दूंगा, और अब मुझे भी लग रहा है शायद वो लोग सही थे। लेकिन क्या ये मेरी गलती है या किसी की साजिश, जानिए आज के इस एपिसोड में। आज मोटरसाइकिल को पेंट करने का दिन था, तो सुबह जल्दी उठ के सीधा दुकान पहुंच के मैं स्प्रे पेंट्स की बोतल को खरीद लाता हूँ। प्लान एकदम सिंपल था, चेचिस को पेंट करके ब्रांड न्यू बनाना है, मगर आगे तो कुछ और ही होने वाला है। तो भैया प्लान के अकॉर्डिंग हमने राइट साइड से बाइक को पेंट करना शुरू किया। राइट साइड निपटा के हमारी एक बोतल समाप्त हो जाती है, तो हम पहुंचते हैं दूसरी साइड की ओर। दूसरी साइड पेंट करने के बाद हमारा चेचिस एकदम ब्रांड न्यू लगने लगा था। ये इतना चमक रहा है जैसे अभी फैक्ट्री से निकला हो, मगर तभी काली घटाएं छा जाती हैं और तूफान में उड़ी हुई मिट्टी हमारे चेचिस को खराब करने में लग जाती है। साला कोई काम इस सीरीज में अच्छे से हो ही नहीं रहा है।